कैसा फील हो रहा है अभी? ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है? हाँ जी बताइए। मुझे सर्वाइकल है काफ़ी सालों से है। अच्छा। मैं वर्क जॉब करती थी मैं 2 साल हो गए मैंने जॉब स्विच कर दिया। ओके। मुझे मैंने वैसे मैं डेली योगा करती हूँ सर्वाइकल के लिए। कभी कभी ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा यहाँ से लेकर हाथों तक होता है, मतलब बैक साइड जैसे कुछ अजीब सी फीलिंग कुछ होती है। फंस गया है। नहीं, बड़े अजीब सी फीलिंग होती है, कभी कोई चक्कर भी आता है फिर ठीक लगता है। वॉमिट नोजिया भी लगता है? नहीं ऐसे कुछ नहीं लगता, मतलब ऐसे ऐसे करो थोड़ा रिलीफ हो, बैक पीछे करो। वैसे मैं योगा डेली करती हूँ तो मेरे को ऐसे करने का वो नहीं है कि मेरे कुछ फ्रोजन है, ऐसे कुछ नहीं। बट वो जो कंटिन्यू अजीब सा पीछे की तरफ ऐसे रहता है ना, थोड़ा भी ज़्यादा कुछ वर्क कर लिया तो लगता है कि है भारी हैवीनेस सा लगता है बस। ओके। तो कुछ करने का मन कितने करता है। साल से है आपको ये? मेरे को काफ़ी साल हो गए, मेरे को कम से कम 12 साल हो गए। 10-12 साल हो गए। तो कोई ट्रीटमेंट लेते हैं इस पर? नहीं अभी कुछ ट्रीटमेंट नहीं लिया, पहले मैंने फिजियोथेरेपी कराई थी कैलाश हॉस्पिटल से। ओके। थोड़ा सा रिलीफ हुआ, फिर वही है मेरा सिटिंग जॉब था, पोस्चर प्रॉब्लम भी हुआ है मेरे साथ। ओके। पूरे दिन सिस्टम में बैठ रहती थी मैं, तो पोस्चर की वजह से मेरा वो सारा का सारा। ये राइट पेन आ रहा है लेफ्ट में दबाने से? अभी नहीं आना कुछ भी। यहाँ पे? नहीं ये? नहीं यहाँ पे? ये? मेरा हल्का है, ज़्यादा नहीं है। हल्का है। ये वाला? इसमें? इसमें ऐसे इतना पेन नहीं लग रहा, बस लग रहा है कि कुछ प्रेस हो रहा है, फील हो रहा है। ये? नहीं। तो अभी आपको दिक्कत है सर्वाइकल की? हाँ मतलब ये गर्दन से लेकर बैक साइड में लगता है, हाथों में भी आ रहा है ना, दोनों हाथों में। यहाँ पे कोई पेन है? नहीं यहाँ पे है, ये है। ये? तो सुबह उठते हैं तो हाथों में सुन्न होते हैं आपके? नहीं नहीं ऐसे कुछ नहीं होता। ऐसा लग रहा है यहाँ कुछ फंस रहा है। हाँ? यहाँ पे है ज़्यादा। ये लेफ्ट में है ना? तो नीचे बैक में ही पेन आता है? लोअर बैक में? कभी कभी आता है। लेफ्ट में ही आता होगा? हाँ है, लेकिन दोनों हाथों में नहीं नहीं, नीचे लोअर बैक में भी लेफ्ट में आता है, राइट में भी आता ऐसे है। ध्यान नहीं दिया क्योंकि योगा करते हैं तो थोड़ा आराम हो जाता है। अभी नहीं है मुझे। मतलब सर्वाइकल का वो होता है तो ऐसा लगता है कि पैर कहीं जा रहे हैं, हम कहीं चल रहे हैं, अजीब सा अनईजी सा लगता है।
होती ही नहीं। ये पेन है? हाँ, अच्छा, इधर नहीं है, इधर कम है, इधर कम है, ये ज़्यादा है। हाँ। तो ये भी पेन होगा फिर? नहीं, और यहाँ पे? नहीं। खुला? हाँ? ये तो बिल्कुल लूज छोड़ो। इजी। कैसा फील हो रहा है अभी? इधर घूम के बताओ। ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है? अभी तो लग रहा है। अभी आपकी क्या तकलीफ थी और कितने टाइम से थी, थोड़ा डिटेल में बताइए। मेरे को सर्वाइकल था और काफ़ी कम से कम 10-12 साल से भी ज़्यादा हो गया था। हाँ, और मैंने काफ़ी ट्रीटमेंट भी कराया है, इवन मैं योगा भी करती हूँ साथ साथ। हाँ, तो कभी कभी मुझे बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं, अजीब सा फीलिंग होता है, हैवीनेस सा गर्दन से लेकर बाजू हाथों तक आता है। तो अभी आपने जब फर्स्ट सेशन लिया है, क्या फील कर रहे हैं? जैसे आपके शोल्डर्स पूरे लॉक थे, जिस हिसाब से खुले हैं। अभी तो ठीक लग रहा है, अभी तो अच्छा लग रहा हाँ। है। बट ये है कि यदि बाद में दोबारा से ना हो, अभी वो तो आपको पोस्चर मेंटेन करना हाँ, ही पड़ेगा। posture तो में- जैसे आपके शोल्डर्स जो लॉक थे और आपका पूरा स्पाइन जो लॉक था, वो आपको ऐसा एहसास था कि मेरी स्पाइन इतनी डिसलोकेटेड हो मेरे को सकती नहीं है? मालूम था, मुझे नहीं मालूम। तो जब मुझे किसी ने बोला कि इस तरीके से ट्रीटमेंट करवा लो, हाँ। तो शायद तुम्हें, इवन मेरे हस्बैंड ने बोला था एक बार जाकर दिखा लो, क्या पता पोस्चर की वजह से तुम्हारा कुछ हो गड़बड़ हो रखा हो, और तुम सर्वाइकल बोल रही हो, क्योंकि मेरे को सर्वाइकल तो है ही काफ़ी सालों से। तो हमारे व्यूवर्स के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं? ये मैसेज देना चाहती हूँ कि एक बार यदि काफ़ी लॉन्ग हो कि बीमारी कुछ हो, तो एक बार आकर दिखा देना चाहिए। और एक बार जिस तरह ट्रीटमेंट आप दे रहे हैं, हाँ, तो उससे थोड़ा बहुत तो फ़र्क पड़ ही जाता है। ओके, थैंक यू। कैसा फील हो रहा है अभी? ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है?